नाम निकेंद्र सिंह है और आज मैं आपको 60 पोजीशन में वेल्डिंग करके दिखाऊंगा CMW प्रोसेस से। और ये मेरी मशीन है, इन्वर्टर टाइप मशीन है। ये वायर फीड यूनिट है और ये CO2 सिलेंडर है, इस पर हीटर लगा हुआ है। हीटर क्यों लगाया है? जो गैस है, ठंडी गैस है CO2, इसलिए। और ये रेगुलेटर है और ये फ्लो मीटर है। फ्लो मीटर से मैं 15 LPM पे गैस सेट की है। और ये मेक वायर ER70S6 है और इसका डाया 1.2 mm है। और जो वोल्टेज है 20.2 है और जो करंट 145 एम्पेयर है। ये मेरी जॉब है। अब मैं आपको वेल्डिंग करके दिखाऊंगा जी।